नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक ज्ञान चैनल पर। यदि आप अपने Oppo A5X 5G फ़ोन के साउंड को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज हो जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने Oppo A5X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी साउंड इंक्रीज हो जाता है। अब आपको ऊपर यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको एक सेटिंग का नाम सर्च करना है। आपको मोनो ऑडियो लिख के ओके कर देना है। अब आपको मोनो ऑडियो सेटिंग मिल जाता है। यहाँ पर आने के बाद यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Oppo A5X 5G का आवाज़ बहुत ही इन्हांस हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। और यदि आप Oppo A5X 5G फ़ोन के अच्छे कवर बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके बाय कर सकते हैं। और यदि आप अपने Oppo A5X 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चल मिलते अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।